एनिमल के साथ टाइम स्पेंड करते ही इचिंग, स्नीजिंग या स्किन रैशेस स्टार्ट हो जाते हैं। ये नॉर्मल नहीं भी हो सकता। डॉग्स, कैट्स, फर या डस्ट पार्टिकल्स एलर्जी का हिडन ट्रिगर बन सकते हैं और हर एलर्जी का सिम्टम अलग होता है। कभी स्किन रिएक्ट करती है, कभी ब्रीदिंग और कभी कांस्टेंट स्नीजिंग होती रहती है। ASPL लैब के एडवांस्ड एलर्जी टेस्ट के साथ जानिए एग्जैक्ट कॉज, फास्ट रिपोर्ट्स, एक्यूरेट रिजल्ट्स, ट्रस्टेड डायग्नोस्टिक्स। ASPL लैब, स्टॉप गेसिंग, स्टार्ट नोइंग।